अब गाना छोड़ दे और कंठ में धन चेतना के स्वर जगा जा तू अलग वरदान गाहे रागिनी अभिशाप गाना छोड़ दे अभिशाप गाना छोड़ दे। और क्यों? क्योंकि तू वह शक्ति का स्वर है जिसने सृष्टि रचने की ताकत, तू परशुराम की भी जननी जग पालक की भी पालक है, तो साहस शौर्य समर्पण को तू जीवन का आधार बना और धार रूप रणचंडी का तू शस्त्रों को श्रृंगार बना, तू शस्त्रों को श्रृंगार बना। और भाषाई सभ्यता में हमें नारी के श्रृंगार को उसकी कमजोरी मानते हैं, उसकी बिंदी उसकी चूड़ी को हम निर्बलता का मानते हैं, परंतु मेरे विचारों में ऐसा नहीं। क्या है चूड़ियां? तो कलियों से कोमल हाथों का आधार दिखाई देती है, तलवारों के बीच नाचती धार दिखाई देती है, रणचंडी का भरण देती बाढ़ दिखाई देती है, जब जननी इस जीवन का संसार दिखाई देती है, अगणित उन अंगारों का आकार दिखाई देती है, धन ध्वजा को हाथ लिए प्रतिकार दिखाई देती है, चट्टाने चिंगारी और अंगार दिखाई देती है, और तुमको चाहे निर्बल का श्रृंगार दिखाई देती हो लेकिन मुझको ये चूड़ी हथियार दिखाई देती है, हथियार दिखाई देती है। और क्या किया है भारतवर्ष में चूड़ियों ने? तो वीरता को बढ़ते इस भारत की भव्यता को करुणा के कल में सिखा गई है चूड़िया, कि वीरता को बढ़ते इस भारत की भव्यता को करुणा के कल में सिखा गई है चूड़िया, पौरुष की परिपाटी तलवारें पढ़ा गई तो गरिमा की गोष्ठियां दिखा गई है चूड़िया, दृढ़ता का वरदान वीरों ने टिकाया तो दृढ़ता को धैर्य से टिका गई है चूड़िया, और चलकर जब जौहर की ज्वाला अपनाई तो खिलजियों को आकार दिखा रही है चूड़िया। और लोग कहते हैं कि नारी व्यथाएं गाती, तो उनके लिए कहा है कि वीरता के गर्व से विभूषित है मदन विपत्ति विनाश और वृथाएं नहीं गाऊंगी, वीरता के गर्व से विभूषित है मदन विपत्ति विनाश और वृथाएं नहीं गाऊंगी, नील नैनों में ही ज्वार रखियों में होगा देश का कष्ट की कथाएं नहीं गाऊंगी, लक्ष्मी बाई पन्ना धाई पद्मिनी की वंशजा हूँ, लड़कर मरूंगी पर व्यथाएं नहीं गाऊंगी, लड़कर मरूंगी पर व्यथाएं नहीं गाऊंगी, व्यथाएं तो वही पर प्रश्न अवश्य करूंगी और हर उस व्यक्ति से करूंगी जो नारी की इस दशा का जिम्मेदार है, क्योंकि अब और नहीं। तो वर्षों से जो बंद पड़े हैं उन नैनों को खोलो, नारी आओ खोलो, अब तक जो पुरखों के पीछे ठाक रही है अपने को खोल के पढ़ते बोलो, नारी आओ बोलो, नारी आओ बोलो। सबसे पहला प्रश्न करो उन माताओं से जाकर, रोई जो पुत्री होने पर हंसे पुत्र को पाकर, नारी होकर नारी को ही छोटा समझा सबने, नारी होकर नारी ही क्यों लगी हृदय को चुनने, भेद किया तुमने क्यों जमना भेद दिया था रब ने, नंगा भेज दिया था दोनों को ही तो कुदरत ने, दूध मांगते पुत्र तो क्या हम रक्त तुम्हारा पीती, दोनों के आहार एक से हम भी यूं ही जीती, अन्न अगर बेटे को देती हम भी अन्न ही खाती, बेटे से अन्न था तो हम भी सोना नहीं चबाती, नर को दी आजादी जितनी नारी को क्यों देना दीना, दोनों को ही एक सा रहकर क्यों ना सिखाया जीना, लोग कहेंगे क्या इसका शिकार बने क्यों नारी पर ही थोपी लज्जा की बातें सारी। अगला प्रश्न करो समाज से पूछो ये सब क्या है, सत्ता के अधिकार न रखना क्षमता की हत्या है, बहलाया फुसलाया सपने कन्या को अंधी कर, चंडी ने कहकर पूजा की और बिठा दिया मंडी पर, मंडी जिसमें कीमत तय करता है केवल नर ही, नर को चाबुक मिली हाथ में नारी को बस है, नारी करती रही काम चोटे चाबुक की सहकर, आगे भरती रही सदा रह कर सह सह, पर इस पर भी कभी हुआ नर हुआ नहीं कभी नारी का आभारी, पितृसत्ता के छोर में नारी रहरी मातृ बेचारी, नर दाता बनकर के बैठा नारी बन गई दासी, सत्ता के सपनों को सदा से रखती आई फांसी, ज्यादा हुआ अधिकार नरों में ऐसा अद्भुत क्या है, दो दो मस्तक है या पूरी सोने की काया है, होते भी तो भी ये बातें गलत गलत ही होती, समता है अधिकार मनुष्य का बाध्य फिर भी होती, बाध्य फिर भी होती, ऐसे में वर्षों तक कमतर रखना बोलो क्या था, बुद्धि से प्राथमिकता बल को देना बोलो क्या था, और ऐसे पक्षपाती समाज का हिस्सा भला बने क्यों, जो नारी को ही ठुकरा दे ऐसी संतान चले क्यों, ऐसी संतान चले। अगला प्रश्न करो आगे बढ़कर सारे धर्मों से, कुतर्कों को तोड़ो अपने संयम वर्तकों से, पूछो सबने नारी को आंका था कब जिस कारण, सब धर्मों में लगती है कि नारी मात्र दुखारण, देना हो नर को तलाक तो चाहे जो दे जाए, और चाहे पत्नी को पहले पति से अनुमति लाए, पति को है ये झूठ के रखे चार पत्नियां साल, बाहरी वाला संसार नरों का केवल नर के हाल, बुर्खा घूंघट सब महिला पर पर्दा करें हम ही हम, बुर्खा घूंघट सब महिला पर पर्दा करें हम ही हम,
वो भी क्योंकि मर्दों से नहीं होता है। पर संयम, अंतिम प्रश्न करो खुद से कि किसके संग खड़ी हो, अंतिम प्रश्न करो खुद से कि किसके संग खड़ी हो, अपने पद पर हो या पुरुषों के पद पर चलती हो। शिव के तीन नयन सोने, अरे शिव के तीन नयन सोने तो अपने दो खोलो, नारी आओ बोलो, नारी आओ बोलो।